इस साल की दुर्गा पूजा में मूर्तिकारों द्वारा माँ दुर्गा की कुछ बहुत ही दुर्लभ मूर्तियां बनाई गईं। सबसे पहले इस मूर्ति को देखो जिसमें माँ दुर्गा टीचर बनकर बच्चों को पढ़ा रही है, जो सच में यार बहुत ही अद्भुत है। अब माता रानी के इस अनोखे मूर्ति को देखो जिसमें माता रानी अपनी आंखें खोलकर अपने भक्तों को दर्शन दे रही है। अब माता रानी की यह प्रतिमा इस साल की सबसे अनोखी प्रतिमा है, क्योंकि इसमें माता रानी के साथ साथ बाल हनुमान की दिव्य स्वरूप को दिखाया गया है। आज माता के सभी भक्त सब्सक्राइब जरूर करें।